आज मैं बच्चों की खांसी के हवाले से बनाने लगी हूँ ये नुस्खा टोटका। ये देखें, तवे पे अजवाइन को, आप देसी अजवाइन को, इसको हमने जला लेना है। ये गरम नहीं करनी, जलानी है। खूब इसकी खुशबू आएगी। उसके बाद ये ब्राउन कलर इसका हो जाएगा। ब्राउन के बाद ये जब ब्लैक होना शुरू हो जाएगी, बिल्कुल ये कोयले की तरह हो जाएगी तवे पे, तो फिर मैं आपको बताती हूँ आगे इसका क्या करना है। ये खांसी के लिए ये आजमूदा है। कितनी भी आपको खांसी लगी हो, बच्चों को रात को नींद ना आए, जिस तरह कहीं खांसी होती है ना, आवाज़ चेंज हो जाती है बच्चों की बहुत ज़्यादा डीप किस्म की, तो उसके लिए बहुत बेहतरीन है। इसको जब वो बिल्कुल जल जाए अजवाइन, तो फिर इसको ठंडा करके पीस लें। ये आसानी से ऐसे आप स्पून मारेंगे ना ऐसे, तो ये सारी बारीक हो जाएगी। बारीक पाउडर की तरह करके इसमें चीनी शामिल कर दें। इतनी बहुत ज़्यादा भी चीनी शामिल नहीं करनी। आप टेस्ट कर लें कि अच्छे बच्चे खा नहीं सकते, तो थोड़ी सी इसमें शामिल करें कि बच्चे आसानी से खा सकें। चटाएं बच्चों को, चुटकी चुटकी मुंह में दे के ना चटाएं। दिन में 2 दफ़ा चटा दें जब खांसी हो, तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के फजल करम से देखिएगा कैसे बच्चों की खांसी एकदम ठीक हो जाती है। ये सर्दी की खांसी, स्पेशली जो सर्दियों में खांसी लगती है, उसके लिए आजमाया हुआ नुस्खा है। मैंने बहुत दफ़ा ये किया, आजमाया है। बहुत ये पुराना नुस्खा है। हमारी अम्मी नानी बनाती रही हैं, बना के उन्हीं से सीखे हमने ये सारे। दवाई से जल्दी असर करती है। जी डार्क ब्राउन कलर इसका हो गया है। अभी ये ब्लैक की तरफ जा रही है। बिल्कुल ब्लैक हो जाए कोयले की तरह सही, फिर पीसने में आसानी होगी और खाने में भी, क्योंकि बच्चे चबा तो नहीं सकते, छोटे बच्चे, उनको हमने चटानी है। ऐसे चुटकी लेके मुंह में रखें तो वो चाटेंगे, तो उससे इसके गले में जाएगी तो ठीक होगा। ये देखिए अभी आवाज़ आ रही है। जब ये कोयला बन जाएगी फिर इसकी आवाज़ आना बंद हो जाएगी। अभी ये पक रही है। इसको लगातार हिलाना है कि चारों तरफ से ये सही इक्वल हो जाए। ये नहीं कि एक साइड अजवाइन की कच्ची रहे, दूसरी पक्की रहे। इसका ये एहतियात करना है, साथ साथ इसको हिलाना है आपने। इसकी स्मेल तो काफ़ी होगी, लेकिन ये स्मेल भी इसकी अच्छी है। अगर इसकी खुशबू भी लें ना, तो उससे भी नाक खुलती है। आप बनाते हुए भी महसूस करेंगे कि आपको इससे ना काफ़ी, अगर फ्लू है तो रिलीफ मिल रही है। अच्छा जी, ये देखिए आप, ये बिल्कुल जल गई है सारी। एक मिनट लाइट ऑन कर लगे, ये जल गई है सारी। अब इसको ऐसे करेंगे ना, ऐसे स्पून के साथ, या जिस चीज़ के साथ समझे